हेलो। सेल सॉल्यूशन वाला यूट्यूब चैनल में सबको स्वागत है। आज हम बात करेगा मोबाइल फ़ोन का स्पीकर का कंप्लेंट का बारे में। स्पीकर का कंप्लेंट कैसे रेडी कर सकते हो, कैसे इसको जंपर लगा सकते हो, इसके बारे में पूरा वीडियो है। ये वीडियो शुरू से एंड तक आराम से देख लो। चलिए वीडियो का अंदर आ जाओ। आज हम जानेगा ऐसा वाला कोई भी कीपैड मोबाइल जो स्पीकर अलग आ रहे हो, रिंगर अलग आ रहे हो, ऐसा वाला मॉडल का स्पीकर प्रॉब्लम का बारे में। कैसे मोबाइल का स्पीकर प्रॉब्लम, कितना तरीके से इसका स्पीकर प्रॉब्लम्स आ रहे हो, ये कैसे कैसे रेडी कर सकते हो, इसके बारे में A to Z जानकारी ये वीडियो से आप लोगों को मिलने वाला है। सबसे पहले आप लोगों के हाथ में एक मोबाइल स्पीकर कंप्लेंट, स्पीकर नहीं चल रहे हो ऐसा आएगा तो आप लोग स्पीकर पहले चेक करने का। ऐसा वाला ये स्पीकर इधर टच हो रहे हो, ऐसा ही ये काम कर रहे हो। अलग अलग फ़ोन को अलग अलग स्पीकर आप लोगों को मार्केट में मिल जाएगा। ये नॉर्मली कैसे चेक कर रहे हो ये मैं बोलेगा। ये बेसर रेंज में डालने का, जो डिजिटल मल्टीमीटर है एनालॉग मल्टीमीटर है, दोनों में भी बेसर रेंज में डालने के बाद पहले ये दोनों प्रोब में कंटिन्यूटी है ये चेक करने का। बीप साउंड मिल रहे हो यही चेक करने का। ऐसा स्पीकर पूरा चेकिंग ऐसा ही मिल रहे है तो आप लोगों को पता चलेगा इसके अंदर एक कोइल है, ये अंदर से टूटा तो नहीं है। यही चेक करने के लिए सिर्फ ऐसा ही मल्टीमीटर से चेक कर रहे हो। इसमें से शुगर नहीं है ये स्पीकर अच्छा है बुरा है, इसमें शुगर नहीं है, क्योंकि इसमें कोई स्टक होएगा इसके अंदर, इसके मैग्नेट के अंदर कोई कचरा जमा होके ये स्टक होएगा। फिर भी इसमें कंटिन्यूटी दिखाएगा। बीप साउंड हम लोगों को सुनने के लिए आएगा। फिर ये काम करने का श्योर नहीं है, कभी काम करेगा कभी नहीं करेगा। इसलिए 50% इसमें भरोसा रखो। स्पीकर चेक करने के लिए 100% चेक करने के लिए आप लोग एक दूसरा डाल के देखना ही पड़ेगा। सही में तो डाल के देखना ही पड़ेगा। इसका स्पीकर का अलग एक बात क्या है मालूम है, ये स्पीकर का कंटिन्यूटी है तो भी इसमें कंटिन्यूटी है। इसके ऊपर एक पेपर है, ये पेपर का ऊपर कैसे भी ये कचरा जमा होएगा ये काम नहीं करेगा। इसमें साउंड बार नहीं आएगा। स्पीकर तो काम करेगा फिर भी इसका साउंड बार नहीं आएगा। ऐसा वाला प्रॉब्लम्स में आप लोग इधर थोड़ा क्लीन ब्रश से थोड़ा क्लीन करेगा तो भी चलेगा। लिक्विड कुछ नहीं डालने का, ऐसे ही क्लीन करेगा। नहीं है तो ये ऊपर का ये पेपर आराम से निकाल सकते हो। इसके ऊपर दूसरा एक स्पीकर से आप लोगों को एक पेपर लगा सकते हो। ये वाला बात आप लोग कभी भी ध्यान रखो। आप लोग पूरा चेक करने के बाद जो मालूम हो रहे हो ये तो स्पीकर का कंप्लेंट था। स्पीकर में ऐसा वाला कचरा जमा होएगा, स्पीकर लो साउंड भी होएगा, काम भी नहीं करेगा। इसमें और एक बात क्या है, सब मोड फ़ोन में सब स्पीकर नहीं चलेगा। एक ही फ़ोन में एक ही साइज़ का ये फिर भी नहीं चलेगा। ये स्पीकर अलग अलग ओम्स का होते हो। ऐसा करेक्ट ओम नहीं है तो काम करेगा। लो साउंड कभी दिखाएगा, कभी स्पीकर पढ़ने का साउंड डिस्टर्बेंस लगेगा। ऐसा ज़्यादा प्रॉब्लम्स उसका वजह से आ रहे हो। सेम करेक्ट स्पीकर लगाएगा तो करेक्ट साउंड, जो मोबाइल का करेक्ट आउटपुट उसके आसपास वाला स्पीकर होना चाहिए। क्या है, स्पीकर कभी भी मैचिंग होना चाहिए, नहीं है तो साउंड तो आएगा, साउंड इतना क्लैरिटी नहीं मिलेगा आप लोगों को। उसके बाद आप लोगों को इधर कोई मोबाइल में 2 पॉइंट मिलेगा दोनों साइड में, कोई फ़ोन में 4 पॉइंट मिलेगा। इसमें 4 पॉइंट इसका कनेक्शन नहीं चाहिए, इसका 2 ही पॉइंट कनेक्शन चाहिए। इसमें दोनों पॉइंट में कितना वैल्यू दिखाना चाहिए मैं बोलेगा। मल्टीमीटर डिजिटल मल्टीमीटर है तो बेसर रेंज में डालो। डालने के बाद आप लोग पॉजिटिव प्रोब इधर रखो, नेगेटिव में बोर्ड का नेगेटिव में पॉजिटिव प्रोब रखने का। उसके बाद आप लोगों को नेगेटिव प्रोब से
ये दोनों कनेक्शन में आप लोग लगा के देखने का, आप लोगों को आसपास 360 से 450 तक वैल्यू होना चाहिए। ये दोनों कनेक्शन में इतना वैल्यू आप लोगों को मिलेगा। इसका सर्किट के वजह से भी आप लोगों को वॉल्यूम कम मिलेगा। वो कैसे है अभी मैं थोड़ा ड्राइंग करके आप लोगों को दिखाएगा। स्पीकर में आप लोगों को स्पीकर जो कनेक्ट हो रहे हो ऐसा एक जगह, दो जगह होएगा। ये दो कनेक्शन से आप लोग चेक करने का, इसमें दोनों कनेक्शन में जो स्पीकर का दोनों पॉइंट में आप लोगों को 360 से 360, इसमें से 450, इस पे बीच में एक रेजिस्टेंस होना चाहिए। अगर नहीं मिल रहे तो इसके आगे का जो सर्किट है मैं बताएगा। इधर दोनों साइड में पहले दो कैपेसिटर होएगा, दोनों लाइन जो साउंड है वो फिल्टर करने के लिए रखा हुआ। ये एक साइड अर्थ है, ग्राउंड है, ये भी एक साइड ग्राउंड है, इसलिए इधर कोई लीकिंग है तो ये साउंड में अफेक्ट करेगा ये प्रॉब्लम। इसके बाद आप लोगों को इधर ऐसा ही सर्किट जा रहे हो, सर्किट जाने के बाद इधर दो कोयल आप लोगों को मिलेगा। कोयल काला कलर का, जो रेसिस्टेंस का साइज का वही उसका साइज का दोनों कंपोनेंट मिलेगा। इसमें कोई ख़राब है तो, ये कोई ओपन है तो आप लोगों को इधर ये 360 नहीं है तो 450, इसका बीच में रीडिंग नहीं मिलेगा। जो रीडिंग है इधर आने वाला वो नहीं मिलेगा। ये भी आप लोग चेक करने का। उसके बाद सीधा ये जा रहे हो, ये कोई मोबाइल में पावर आईसी में जा रहे हो, कोई मोबाइल में सीपीयू से आ रहे हो, किधर से भी आने दो। इसके अंदर से आने का टाइम इधर एक रेसिस्टेंस भी होएगा, दो रेसिस्टेंस से आ रहे हो। आप लोगों को ये चेक करने का, ये रेसिस्टेंस ख़राब नहीं है, ये कोयल ख़राब नहीं है। ये कोयल ओपन होएगा, ये रेजिस्टेंस ओपन होएगा, इधर ये वैल्यू नहीं दिखाएगा। आप लोग ऐसा ही मल्टीमीटर रख के चेक करने के बाद इधर से 360 आ रहे हो, इधर आप लोग सोचो 150 आ रहे हो, इधर भी 360 आना चाहिए। इधर कितना आ रहे हो वही होएगा, उतना उसका आसपास होएगा इधर भी। अगर आप लोगों को इधर 150 आ रहे हैं तो आप लोग एक काम करके देखो, मल्टीमीटर का पॉजिटिव रो जो ग्राउंड में, बोर्ड का ग्राउंड में लगा है ना, वो रहने दो। इधर 150 आ रहे हो, आप लोग इधर लगा के देखो। इधर लगाने का टाइम आप लोग का देखो, जो ये रीडिंग जिधर जितना मिल रहे हो वो उसका सेम इधर आ रहे हो, उधर आ रहे हो तो इधर आ रहे हो। देखो इधर आ रहे हो, नहीं आ रहे हो, आ रहे तो ओके, ये रेजिस्टेंस ओके, नहीं आ रहे तो ये रेजिस्टेंस उतर के इधर एक जंपर करो, नहीं है तो ये रेजिस्टेंस रिप्लेस करो। अगर इधर आप लोगों को रीडिंग आ रहे हो, इसके बाद इधर नहीं आ रहे तो ये कोयल ख़राब होएगा। ऐसे ही चेक करो। ये कैपेसिटर में कोई ना कोई एक कैपेसिटर में लीकेज होएगा, ये साउंड में अफेक्ट करेगा, इसलिए ये कैपेसिटर रिमूव करके भी आप लोग चेक करने का। बहुत बारीक का ऑडियो साउंड इधर आ रहे हो, इधर कोई प्रॉब्लम होएगा तो इधर से ये ग्राउंड होएगा, इसलिए ये काम नहीं करेगा। इसमें ये जो रीडिंग का डिफरेंस मिलेगा। इधर आप लोगों को कोई भी दोनों पॉइंट में एक ही रीडिंग होना चाहिए, वो रीडिंग 360 से 450 होना ही चाहिए। नहीं है तो आप लोगों को ऐसा 150 मिलेगा तो काम नहीं करने वाला है। आप लोगों को ये ऑडियो लाइन में जो सीरीज में लगा हुआ जो भी कंपोनेंट्स, इसमें कौन सा है सीरीज में लगा हुआ कंपोनेंट्स, यही है। ये तो सीरीज नहीं है, ये पैरेलल में कैपेसिटर कभी भी लगा रहे हो पैरेलल में होएगा, इसलिए ये नहीं शॉर्ट कर सकते हो, ये नहीं जंपर कर सकते हो। ये जंपर करेगा तो आप लोगों को फ़ोन में शॉर्टिंग होएगा। ये स्पीकर का आउट है, इसलिए डायरेक्ट बैटरी में नहीं दिखाएगा, आप लोगों को सेकेंडरी शॉर्टिंग मतलब हाफ शॉर्टिंग दिखाएगा।
अगर आप लोगों को ये कंपोनेंट्स के बारे में, कैपेसिटर का बारे में कैसे चेक कर रहे हो, ये कैसे वर्किंग कर रहे हो, ये मालूम नहीं है, कोईल, रेसिस्टेंस वगैरह, ट्रांसिस्टर, डायोड, ये वगैरह कैसे काम कर रहे हो, एसएमडी कंपोनेंट्स कैसे चेक कर रहे हो, इसके बारे में मालूम नहीं है तो आप लोग सीधा हमारे प्लेलिस्ट में जाओ। एसएमडी कंपोनेंट्स चेकिंग बोल के एक फ़ोल्डर बना के रखा हुआ, उसके नीचे हिंदी वीडियो बोल के दूसरा एक फ़ोल्डर बना के रखा हुआ, वो भी आप लोग ज़रूर एक बार देखो, आप लोगों को काम में आएगा। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया तो लाइक करो, कुछ जवाब इसके बारे में है तो कमेंट करके पूछो। बहुत जल्दी एक नया टॉपिक लेके आप लोगों के सामने आएगा। सबके लिए गुड बाय।